हेलो मिस्टर उपेंद्र जी, आपके लिए कॉल है। प्लीज कॉल को रिसीव कर लीजिए। योर फोन इज रिंगिंग, प्लीज पिक अप द कॉल। आपसे किसी को अर्जेंट बात करना है। कृपया आप जहां कहीं भी हो जल्द से जल्द फोन उठा लीजिए। मैं तहे दिल से रिक्वेस्ट कर रहा हूं आपको। मिस्टर उपेंद्र जी, प्लीज पिक अप द कॉल।